दोस्तों आज मैं करने वाला हूँ इस ग्रेनेड का टेस्टिंग, वो भी इस बड़ा सा कंटेनर के साथ। चलो मैं इस कंटेनर के पास जाकर इस ग्रेनेड को कंटेनर में डाल देता हूँ। लेकिन गाइज मुझे आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस एक्सपेरिमेंट को ट्राई करने का कोशिश मत कीजिएगा। तो दोस्तों मैं इस कंटेनर के पास पहुँच गया। तो चलो इस ग्रेनेड को कंटेनर में डालते हैं और यहाँ से मैं भागता हूँ। दोस्तों आप लोग देख लीजिए इस कंटेनर का हाल कुछ ऐसा हो गया है। और अगले वीडियो के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए।